वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, जभी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। अगर चैनल पर नए हो तो उस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे कंटेंट के लिए। जैसे कि इग्निशन ऑन करने के बाद यहाँ पे मीटर पे लाइट नहीं आ रही है। बैटरी चार्ज करवाई हुई है मगर उसके बाद भी लाइट नहीं आ रही है इग्निशन पे। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि फ्यूज़ चेक करने पड़ेंगे, नहीं तो उसकी पूरी वायरिंग चेक करनी पड़ेगी। कहीं से वायरिंग शॉर्ट सर्किट तो नहीं हुआ या कहीं से वायर टच तो नहीं हुआ, बैटरी ड्रेन क्यों हो रही है। उसका सॉल्यूशन ये है कि चार्जर चेक करना पड़ेगा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वो चेक करने के बाद पता चलेगा कि क्या प्रॉब्लम। तो फाइनली हमें पता चला कि प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि बैटरी तो हमारी चार्ज है। तो हमने जब चेक करा तो पता चला कि ये जो फ्यूज़ है इसमें सर्किट हो गया शॉर्ट सर्किट, जिसकी वजह से फ्यूज़ जो है वो 20 एम्पियर का जो फ्यूज़ है वो जल गया। तो अब हम इसको चेंज करेंगे, उसके बाद फिर लाइट चेक करेंगे। ये हमने हमारी बाइक का फ्यूज़ सही किया है, बैटरी चार्ज करवाई है। देन इसके बाद अब देखते हैं मीटर पे लाइट आती है या नहीं। ये हो गया चालू, मतलब जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई फाइनली। सेल्फ मार के देखते हैं बड़े दिनों बाद। ये देखिए, ये बाइक ऑन हो गई। थैंक्स फॉर वॉचिंग।